आज बात करते हैं सुहागा की। सुहागा किस प्रकार खांसी मलगम में काम करता है। सुहागा मुखरिज मलगम है, यानी मलगम निकालने वाली बहुत ही अच्छी दवाई है। सुहागा को खांसी दमा में इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल करने का तरीका ये है, 50 ग्राम सुहागा लें, 25 ग्राम को भून लें और 25 ग्राम को यूं ही रहने दें। दोनों को एक जगह बारीक पाउडर बना लें और 1 ग्राम तक शहद में मिलाकर खाएं। खांसी मलगम की बहुत ही अच्छी दवाई है।